I got this Cosmic Byte Ast mechanical keyboard under 5000 rupees. Let's check how good it is. बॉक्स ओपन करते ही सबसे पहले कीबोर्ड साउंड कुछ ऐसा करता है। कीबोर्ड के फ्रंट साइड में वॉल्यूम रॉकर मिलता है, टाइप ए टू टाइप सी केबल मिलता है, की कैप होल्डर मिलता है जिससे तुम कीज को रिप्लेस कर सकते हो, एंड लास्ट में एक यूजर मैनुअल मिल जाता है। कीबोर्ड के फ्रंट साइड में टाइप सी पोर्ट मिलता है जिससे तुम बाइट कनेक्ट। ये कीबोर्ड पर की RGB के साथ आता है। अगर तुम कलर चेंज करना चाहते हो तो FN+ टैब से इजीली चेंज कर सकते हो विद सॉफ्टवेयर सपोर्ट, एंड दिखने में बहुत तगड़ा लगता है भाई। दिस कीबोर्ड कम्स विद 1000 पोलिंग रेट के साथ आता है, ब्लूटूथ मोड और वाइड मोड पे आता है। ये कीबोर्ड तुम्हें कैसा लगा कमेंट सेक्शन में बता देना।